locally only, and then straight away. So friends, today is weekend and it's the onset of actually a long weekend. So we have decided to head up towards Vaagamon Lake on this weekend. So we will explore today Vaagamon Lake and see you there. The weather is quite pleasant here right now. I will just show you. So friends, as you all know, due to this pandemic breakdown of coronavirus, most of the places were closed down for the past 2 months across Canada. Only essential services were carried out, but the condition is quite getting stable over here in Alberta. So government of Alberta has launched a reopening plan which will be practiced in phases. So it started from May 14, but initially from May 1 most of the provincial parks were open, but they asked us to have a physical distancing, which is a matter of concern. So the phase one, as I'm telling you, it started from May 14, in which the furniture stores, clothing retail sectors and some bookstores were opened, considering social distancing, which is the prominent activity to be practiced. If phase one goes well, then only phase two and phase three will be considered in the future. Hence, we decided to go out, but we will take care of all the measures to keep ourselves safe. We have kept sanitizers, hand soaps with us, with all necessary other things, along with necessary water, and maintain a 2-meter distancing with other people. So let's explore Vaagamon Lake after a long time of quarantine stuck up in our houses. So friends, to Vaagamon Lake here, friends, ye hamare ghar se 88 किलोमीटर्स की दूरी पर है एंड इट्स अ 58 मिनट्स ड्राइव थ्रू कार. और ये काफ़ी बढ़िया है फ्रेंड्स, अगर आपको डे स्पेंड करना है तो इट इज़ अ वेरी गुड थिंग. आप एक्सप्लोर कर सकते हो, बीच को एक्सप्लोर कर सकते हो. आफ्टर आपको पता है कि कितना ज़्यादा यहाँ पे ठंडा पड़ता है, और 22 डिग्री सेल्सियस, इट्स वेरी हॉट ओवर हेयर. Hi friends, so finally we have reached Vaagamon Lake, and after a long time, for about 2 months, we were locked down in our houses. So the government has initiated a very good step here. They have opened the provincial parks, and though national parks are not opened yet. So since the provincial parks are open here, so humne decide kiya ki we should go outside since it's a long weekend, and on Monday 18th of May there is Victoria Day. So humne decide kiya ki we should come outside and go and chill out and enjoy the beauty of the nature, and we are here. It's nice and pleasant weather. See, friends, it's very sunny out here and it's very hot. So today I will introduce to you to my friend. She owns her own YouTube channel, Beauty by Proga. I will put the link in the description box. You can check it, check her videos. So she's here. So Proga, after a long time we are outside. So how are you feeling? I'm actually feeling pretty good. It's actually really nice here. Like the weather is pretty good. It's around like 22 to 23 degrees Celsius. So it's pretty nice. Yeah. Yeah, we are enjoying finally after a long time. Yeah. Okay. You can see the beach. So nice. Bright and sunny day.
सकते हैं कितना अच्छे से ये पार्क मेंटेन्ड है। एंड ये छोटे छोटे से आप देख सकते हैं ना, ये बारबेक्यू है फ्रेंड्स, इस पर आप अपना बारबेक्यू रख के आप लोग बारबेक्यू कर सकते हैं। देखिए ये जो है, मैं भी आपको अपने पास से दिखाऊंगी जहाँ पे हम लोगों ने अपना बारबेक्यू ग्रिल लगाया हुआ है, सो यू कैन सी इट फ्रॉम देयर कि किस तरीके से बारबेक्यू करना है पार्क में। एंड वी हैव पार्क्ड आवर कार व्हीकल्स ओवर हियर। बहुत ही अच्छा एक पिकनिक स्पॉट है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा पार्क है, बच्चे इस लोग खेल रहे हैं यहाँ पे, आप देखिए। मुझे कुछ सामान निकालना था गाड़ी से तो मैंने डिसाइड किया कि चलो मैं फटाफट से लेके आती हूँ एंड देन फिर हम लोग कुछ खाते हैं बारबेक्यू में, देखते हैं क्या बनाया है। ये पूरा पार्किंग लॉट है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। सो लेट्स ओपन द कार। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं बच्चे लोग खेल रहे हैं, लोगों ने यहाँ पे टेंट लगा रखा है ताकि अपना डे अच्छे से स्पेंड करें, रेस्ट कर सकें और कुछ खाएं पिएं बारबेक्यू करके। तो लोग यहाँ पे कनाडा में बेसिकली ऐसे ही करते हैं, पार्क्स वगैरह में कैंपिंग के लिए आते हैं, सामान अपना लेके आते हैं, साइकिलिंग एंड वेरियस अदर एक्टिविटीज़ करते हैं यहाँ पे, बोटिंग, ट्रैकिंग। यहाँ पे ट्रेल्स बनी हुई है छोटी छोटी, ये ट्रैकिंग वगैरह कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं बेंच लगा रखी है, ग्रिल लगा रखा है, मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं हमारे बारबेक्यू स्टैंड पे हमने बारबेक्यू रखा हुआ है और बारबेक्यू इस वक्त हो रहा है, ग्रिल कर रहे हैं हम लोग। फ्रोज़न चिकन लेकर आए थे घर से, मैरिनेटेड था। आप देखिए ये हमने इसमें चिकन लगा दिया अपने बारबेक्यू में और ये अच्छे से बारबेक्यू हो रहा है, देखिए इतना यम्मी लग रहा है देखने में। ये हमारा पूरा टेबल है, इस पर सारा सामान रखा हुआ है हमने छोटा सा इंजॉयमेंट करने के लिए। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये बोटिंग एरिया है, यहाँ पर लोग अपने अपने घरों से बोट्स लेकर आए हुए हैं। तो हालांकि यहाँ पे बोट्स भी मिलती हैं रेंटल के लिए, अभी इस वक्त अवेलेबल नहीं है क्योंकि अभी क्वारंटीन का टाइम चल रहा है, सो दैट्स वाई। तो ये यहाँ से आप रेंटल बोट्स ले सकते हैं और अपनी बोटिंग कर सकते हैं। देखिए वहाँ पर ट्रेन जा रही है। फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे कितने अच्छे स्विंग्स भी लगे हुए हैं बच्चों का खेलने के लिए, देखिए। प्लेस है बट सभी प्रोहिबिशन के लिए लगा रखा है कि कॉशन है कि बिकॉज ऑफ द फिजिकल डिस्टेंसिंग। इसमें पूरा येलो कलर का प्लास्टिक टेप लगाया हुआ है ताकि कोई भी अंदर ना जा सके बच्चे, तो दैट्स अ गुड मेजर। चलिए फ्रेंड्स, व्लॉग एंड करते हैं आज का, और शाम के अभी 6 PM हो रहा है और आई होप आपको मेरा ये छोटा सा व्लॉग वाबामन प्रोविंशियल पार्क का अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स, अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, शेयर कीजिए मेरे चैनल को और सब्सक्राइब कीजिए, और मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन टेक केयर, सी यू, गुड बाय।